नमस्कार है दोस्तों जब हमारे ब्रह्मांड गुरु ने सारी शर्तें मान ली उसकी ट्रंप की डोंटू की सारी शर्तें मान ली तो डोन्टू चाहता क्या है मतलब के बार बार ब्रह्मांड गुरु को ऐसे अपमानित करना अच्छा लगता है क्या मेरे प्यारे प्यारे चिंटू मिंटू या जो भी चंगू मंगू भिखमंगू हैं तैयार हो जाओ अपने को ना अब ट्रम्प का बहिष्कार करना पड़ेगा ऐसे काम नहीं चलेगा ऐसे काम नहीं चलेगा यार ब्रह्मांड गुरु का अपमान हो रहा है बार बार अपमान हो रहा है और आप लोग ऐसे ही बैठे हुए हो ये थोड़ा ना गोबर की मात्रा कम करो तुम्हारे को पता ही लग रहा कि ट्रम्प कौन सा खेल खेल रहा है और हाँ असली खेल तो तब शुरू होगा जब ट्रम्प ना इससे पुतिन से मिलेगा सऊदी अरब के अंदर तब असली खेल शुरू होगा लेकिन उससे पहले ट्रम्प ने अपना खेल शुरू कर दिया पहली बात उसने बोला मैं अपना कबाड़ बेचना चाहता हूं और महंगा बेचना चाहता हूँ तो अपने ब्रह्मांड गुरु बोले ठीक है हम खरीद लेंगे मेरे पास बहुत सारे अंध भगत है जो कि गोबर खाएंगे मूत्र पिएंगे और अपना पूरा पैसा दान करेंगे मेरे पास भक्तों की कमी नहीं है चलो वो बात भी होगी थी कोई बड़ी बात नहीं थी भाई खरीद लेगा एक हजार करोड़ का एक जहाज खरीदना क्या बड़ी बात है तो अपनी किडनी बेचने के लिए तैयार हैं ऐसे ऐसे अंधभक्त हैं हमारे पास है। लेकिन वो किडनी बेच देते वो भी चलो ठीक था चल गया सो चल गया उसके बाद बोले बोले हाँ सुने तेल भी मेरे से खरीदेगा और महंगा खरीदेगा गैस भी मेरे से खरीदेगा और महंगी खरीदेगा वो भी मान लिया ब्रह्मांड ने क्या करे क्योंकि शेर के सामने बकरी की क्या औकात होती है वो सब ने देख ही लिया था बकरी थे हमारे ब्रह्मांड गुरु और शेर था सामने डोंट टू डोंट टू था शेर और बकरी थी हमारे ब्रह्मांड गुरु ब्रह्मांड गुरु ने यह बात भी मान ली ठीक है हम इस बात को ही मान लेते हैं आप जो महंगा तेल गैस जो देना चाहते हम लेंगे हम लेंगे हम अपने लोगों को बिल्कुल बर्बाद कर देंगे बर्बाद कर देंगे यह बात भी सहमत होगी सहमत होगी इस बात पे भी लेकिन उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने जो खेल खेल लिया मोदी योगी अमित शाह अलाना फलाना डिमकाना सबको लपेट के साइड में रख दिया ये गलत किया भाई ट्रंप ने यह गलत किया है अंधभक्तो तैयार हो जाओ ट्रंप ने ऐसा खेल खेल दिया कि तुम तो गए बारह के भाव कोड़ियों के भाव गए तुम बारह के भाव का तुम कोड़ियों के भाव जाते हो तुम कोड़ियों के भाव वही कोड़ी वो जो जिसको टका बोलते हैं टके टके में जहां बिकते थे तुम्हारे पूर्वज बिकते थे ना था टके, टके में जो सिखों ने बचाए थे उन्हीं टके के भाव में तुम गए अब तुम्हारे को सिख बचाएंगे नहीं क्यों नहीं बचाएंगे क्योंकि तुम्हारे पापा ने अंदर खाते पंगा सिखों से भी ले लिया सिखों से पंगा ले लिया अंदर खाते याद होगा ना क्या बोल लिया था खालिस्तानी आतंकवादी बदंकवादी पलौणा ढिमका जरा पैसा कौन है पंगा तो तुम ले गे अब पंगा ले गए तो इस पंगे को अब सुलटो भी तुम ही तुम ही सुलटो अब क्या होगा अब ये होगा कि तुम्हारी वो लंका लगेगी तुम्हारी समझ में नहीं आएगी आज आपको नक्शा भी जारी करेंगे नक्शा जारी करेंगे जो ट्रंप ने नक्शा जारी कर दिया नहीं नहीं खालसा राज का नक्शा जारी किया यार बुरा मत मानना देखो खालसा राज का नक्शा सबको पता है कौन सा था कौन सा नहीं था

दो हजार चौबीस में सबसे अधिक नवे भाषण देने वाले प्रमुख नेता सीएम योगी आदित्यनाथ छियासी प्रतिशत स्पीच पीएम नरेंद्र मोदी सड़सठ गृह मंत्री अमित शाह अठावन प्रतिशत हेट स्पीच हम नहीं मानते भाई इस ग्राफ को हम इस ग्राफ को बिल्कुल भी नहीं मानते कि भाई ये ग्राफ सच्चा है नहीं नहीं ये ग्राफ सच्चा हो ही नहीं सकता कैसे मान ले इस ग्राफ को हम सच्चा हमारे पीएम साहब के इशारे पे तो सब कुछ चलता है योगी अगर भाषण दिए प्रति योगी का भाषण शुरू होता है मुसलमानों से खत्म होता है मुसलमानों के ऊपर और हमारे मोदी साहब तो अंदर खाते कर देते हैं के साथ भी खेल सिक्कों के साथ खेल करते हैं उसको कौन बताएगा ना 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 हिंदू ना, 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 ना। मुस्लिम सिख ईसाई आपस में सब भाई भाई ये कैसे हुआ कब होया क्या हुआ अच्छा ये बताओ जो अमित शाह है वो हिंदू है या मुसलमान है अगर किसी को पता हो तो बताना हिंदू है या मुसलमान है ना वो हिंदू ना वो मुसलमान है। ना वो सिख पता किसी को किसी को पता है वो अंदर खाते चाहता कि भाई मैं इसके मोदी के नंबर काट दूं और मैं पावर ले लूं वो जाकर मिल लेगा भाई ऊपर जाकर मिल लेगा ट्रम्प चाचा से डों टू से मिलेगा डोन टू से मिलेगा तो भैया एक का तो पत्ता कटेगा है क्या नहीं ये भाई एक लिस्ट आई है जो प्रतिभाषण वाले ना नंबर एक पर योगी आदित्यनाथ नंबर दो पे नरेंद्र मोदी नंबर तीन पर अमित शाह नंबर चार पर हेमंत बिश्वा शर्मा नंबर पांच पे पा सुरेश चौहान के ना ना ये कोई नेता नहीं है कहीं आप सोच रहे ये कोई नेता है ये कोई ना रोते रहो भारत का हार भारत रोते रहो भारत क्या नाम है उसका ये वो है अच्छा फिर आता टी राजा सिंह छठे नंबर पर सातवें नंबर पर प्रवीण तोगड़िया आठवें नंबर पर नितेश राणा नौवें नंबर पर काजल हिंदुस्तानी और दसवें नंबर पर धनंजय लेकिन इसमें सबसे बड़ी देखने वाली बात पता आपको क्या लगेगी सबसे बड़ी देखने वाली बात यह है कहीं पर भी किसी आरएसएस के बंदे का नाम नहीं है नाम नहीं है वो दूसरे कंधे पर बंदूक रखकर चलाते हैं जैसे चौरासी में दंगे हुए थे चौरासी में दरबार साहिब पर अटैक हुआ था नाम किसका इंदिरा गांधी दीग। जो भी नाम था उसका हमारे को नहीं पता उसका क्या नाम था गांधी था या आंधी था या तूफान था जो भी नाम था उसका उसका नाम लिया गया था लेकिन बैकअप में कौन था बैकअप में थी आर एस एस बैकअप में आर एस एस थी ये सबको पता होगा ना या किसी को नहीं पता हो तो डिटेल ले लेना लाल कृष्ण अडवाणी पडवाणी छडवाणी सब ने मिल और इंदिरा गांधी से काम करवाया था इंदिरा गांधी से काम करवाया था अच्छा उसके बाद मणिपुर में दो साल से हिंसा इन, चल रही थी तो वहां पर क्या किया राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया अपनी सरकार बचाने के लिए कहीं सरकार ना गिर जाए कहीं हम पश ना जाए सरकार बचाने के लिए राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया आप लोगों को कुछ समझ में आ रहा है डॉलर कहाँ पे है डॉलर तो आसमान छू रहा है जो तुम्हारे पैसे है ना वो पैसे तुम्हारे बर्बाद होने वाले हैं बर्बाद होने वाले पैसे उनको बचा लो अपने को बचा लो उनको अगर बचा सकते हो तो बाकी बता नहीं पाओगे आपको पहले बता रहे बता नहीं पाओगे नहीं बता पाओगे उनको अगर उनको बचाना तो एक ही तरीका है वो तरीका है ना फोन करके पूछना तब बताएंगे ऐसे नहीं बताएंगे कहीं सोच रहे ऐसे अब हम बता देंगे हम आपको नहीं तो ना फिर ये क्या बोलते हैं चिंटू मिंटू चंगू मंगू दिख मंगू ये फिर पीछे लग जाएंगे चैनल को वैसे डाउन कर रखा है अब नया यूट्यूब का एक नया ऑप्शन आ गया भाई नया लैपटॉप भी लेना पड़ेगा लैपटॉप लेना पड़ेगा फिर वो लाख डेढ़ लाख का खर्चा आ गया भाई इतने खर्चे कहां से उठाएगा बंदा आपको सोचना चाहिए बात कहां से उठाए लाख डेढ़ लाख का खर्चा ये उसके बाद पता नहीं ये क्या करके खड़े हो जाएंगे क्या करके खड़े हो जाएंगे वो हम कह नहीं सकते बारह लाख तक के टैक्स में छूट बारह लाख रुपए कमाता कौन है भाई सालान ना बताओ मेरे को ये चंगू मंगू भीख मंगू इनको तो हजार रुपये महीना अगर मिलते हो तो गारंटी है इनको मिलता है डेली दो के गोबर और एक के जी मूत्र ये खाते हैं पीते हैं मस्त रहते हैं बेचारे क्या करें ये लेकिन ये लंका लगवा रहे पूरे देश के लगवा रहे हैं नफरत फैलाने में सबसे ज्यादा आगे तुम आगे सबसे ज्यादा आगे आगे तुम और वो है ना वो बैठा do, वो तुम्हारे अंदर कील रहा है, कील। भी बेचेगा तुम्हारी बेजती भी करेगा और तुम्हारे को औकात भी दिखाएगा आप लोगों को क्या राय है अपनी राय रखना का इंसार रहेगा सभी साथियों राम राम नमस्कार आदाब आदम सत्याकाल वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और बेलाइकोन को जरूर दोस्तों ऑफिशियल दीपक दीपकोजीब चैनल बात आकर सच के करेंगे हक सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेवारी आप लोगों की है गज के आखो गुरु जी का खालसा गुरु जी की फतेह